अरे भैया सुना आपने, सुल्तान आ रहा है टोजन टूर्नामेंट में। वो साला बहादुर गदड़ी नहीं आ रहा टोजन टूर्नामेंट में। सुना मालिक आपने कैसे मेरा मजाक उड़ा रहे हैं। मुझे ले चलो टोजन टूर्नामेंट में, मैं आपको ट्रॉफी जिता दूंगा। अरे ओ भैया, मालिक को अच्छी तरीके से पता है कि तुम बहादुर गदड़ी हो। अगर तुम्हें टूर्नामेंट में ले गए तो कोई भी आरजे हटाएगा तुम्हें पेल जाएगा। सुल्तान तुझे पता है ना, मैंने एक ट्रक को पेल दिया था। तो ये टूर्नामेंट क्या चीज है? अबे साले, अगर तेरे मालिक ने मेरे मालिक को पैसे ना दिए होते तो एक झटके में तुझे वहीं तोड़ के रख देता। अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है। तू एक काम कर सुल्तान, इस साले बहादुर गदड़ी को आने दे टूर्नामेंट में, इसे मैं देखूंगा। अरे सुल्तान वो क्या है ना, मेरे इंडिया में थोड़ा सा काम होना है, तू चला जाए टूर्नामेंट में। हक दिया। अब तक तो मुझे लगा सिर्फ पाद रहा है, लेकिन ना भाई, हक दिया। अरे भैया टोजन किंग तो मजाक कर रहा था, तुम्हारी तो सुनकर ही फट गई। अरे उस साले टोजन किंग से किसकी फटती है? मैं अभी तो मजाक ही कर रहा था। क्या कहा मजाक कर रहे थे? वो तो हमें दिख रहा था मजाक कर रहे थे, फट गई थी। हाँ वो सब तो ठीक है, लेकिन तू मेरी पब्लिक के सामने बेइज्जती क्यों कर रहा है? अरे भैया तुम काम यहाँ से कर दो कि तुम्हारी बेइज्जती करना पड़ता है। और भैया तुमने उस बुलडोजर को देखा है? अच्छा वो बुलडोजर टायरों की दुकान, उसको क्या हुआ? अरे रोहित भाई ने उसमें और टायर डाल दिए, अब वो वर्ल्ड का नंबर 1 ट्रैक्टर बन चुका है। अच्छा, तुम्हें कैसे पता चला कि उसमें और टायर डल रहे हैं? अरे रोहित भाई बोल रहे थे कि बुलडोजर को वर्ल्ड का नंबर 1 ट्रैक्टर बनाना है। राम राम भाई, सर भाई ना तो भाई फर्स्ट इन इंडिया तो भाई बहुत कर लिया। अब भाई सब ने अपने अपने ट्रैक्टर में 700 नंबर टायर डाल लिए। अब भाई फर्स्ट इन वर्ल्ड करने जा रहे हैं अपना पोलैंड जो है, फर्स्ट इन वर्ल्ड कर देंगे वो इसको। और ट्रिपल आगे कर रहे हैं टायर, और डबल पीछे 700 कर रहे हैं। और आपसे भाई कमेंट करके बताओ कैसा लगा आइडिया। और भाई सिस्टम एक तरफा हैंग हो जाएगा, ऐसे ही आप स्पॉट बनाए रखो और आईडी फॉलो कर लो। राम राम भाई, सर भाई ना। अच्छा उसने बोल दिया, तुमने मान लिया? अरे उस ट्रैक्टर में इतने सारे टायर थोड़ी डालेंगे। अरे ओ बेटा बहादुर गदड़ी, मेरे मालिक तेरे मालिक की तरह नहीं भौंकते, वो जो बोलते हैं वो करके दिखाते हैं। ये बड़ी अच्छी बात कही है। अरे भैया पहले बुलडोजर के टायर तो गिन लो। और तीन इस साइड और 3 उस साइड, और पीछे 2 टायर इस साइड 2 टायर उस साइड, पूरे मिलाकर 10 टायर। और बेटा उनमें एक टायर 1 लाख का आता है, और पूरे टायर के पैसे मिलाकर जितने में तेरी ये बहादुर गदड़ी किस्तों पे आई थी उतने के हैं। और भाई लोग वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना।